أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। ناظرین کرام, سول کیسز جو زمین کے متعلق کسی شخص کے متعلق ہوتے ہیں, جس میں کسی شہری کے حقوق کی بات کی جاتی ہے, وہ میرا ہمیشہ سے پسندیدہ موضوع ہے۔ ناظرین, آج ہم جو زمین ہے, خواہ وہ ایگریکلچر لینڈ ہے یا شہری زمین ہے, اس میں ہم جمع بندی کی بات کریں گے۔ جمع بندی کا لفظ آپ نے سنا ہوگا, یہ ہوتی کیا ہے جمع بندی؟ ناظرین اکرام, یہ قسم کا ریکارڈ ہے, کاغذ کا ایک ٹکڑا ہوتا ہے اور اس میں لکھا ہوتا ہے کہ جناب ملکیت کس کی ہے یہ زمین, اور قبضہ اس وقت اس زمین پر کس کا ہے۔ تقریباً 4 سال کے بعد جمع بندی تبدیل ہوتی ہے, جو چینج آئی ہوتی ہے, مالک بدلے ہوتے ہیں, قبضہ جس کا قبضہ ہوتا ہے وہ بدلا ہوتا ہے, اس کا ذکر اس کے اندر کیا جاتا ہے۔ اور ناظرین, اس میں ملکیت کس کی ہے, قبضہ کس کا ہے, زمین کی قسم کون سی ہے, اس پر پودے کون کون سے لگے ہوئے ہیں, اس پر تعمیر کنسٹرکشن کس طرح کی ہوئی ہے, مالک کی نیچر کیا ہے, اس میں زمین کی جگہ, زمین کی جو ہے وہ قسم کون سی ہے, اس کے 10 کالم ہوتے ہیں اور ہر کالم جو ہے اس میں مختلف معلومات درج ہوتی ہیں۔ جمع بندی کے سب سے اوپر حد بست نمبر لکھا ہوتا ہے, یہ گاؤں کی جو حدود ہے اس کا نمبر ہے, اور جمع بندی کا سال پھر لکھا ہوتا ہے۔ اور میں نے جیسے عرض کیا کہ عام طور پر جمع بندی کا ریکارڈ ہر 4 برس کے بعد بنایا جاتا ہے۔ گاؤں کا نام, تحصیل کا نام, ضلعے کا نام ہوتا ہے۔ اسی طرح جب جمع بندی کا کالم شروع ہوتے ہیں تو پہلے کالم میں کھیوٹ, یہ مالک یا مالکان کا مخصوص نمبر ہے اور اسے بلیک انک سے لکھا جاتا ہے۔ یہ نمبر جو نیکسٹ جمع بندی ہوتی ہے 4 سال بعد یا جتنے سال بعد بھی, ویسے 4 سال بعد ہی ہوتی ہے, تو پھر یہ تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو کھیوٹ نمبر جو ہے نا, جو پہلے کالم میں لکھا ہوتا ہے, یہ نیکسٹ ایئر نیکسٹ جمع بندی میں جو 4 سال بعد ہو یا جب بھی ہو تبدیل ہو جاتا ہے, اسے بلیک انک سے لکھا جاتا ہے, سیاہ سیاہی سے۔ اس کالم میں سرخ سیاہی سے سیاہ نمبر کے نیچے ایک نمبر لکھا جاتا ہے, یہ صرف حوالہ کے لیے ذکر کرتا آخری جمع بندی کا کھیوٹ نمبر ہوتا ہے۔ جو کھیوٹ نمبر ہے موجودہ, اس کے نیچے ریڈ انک سے ایک نمبر لکھا جاتا ہے, جو پچھلی جمع بندی میں جو کھیوٹ نمبر تھا اس کا وہ لکھا جاتا ہے یاد دہانی کے لیے۔ ناظرین, یہ جو اس میں, اس کا مطلب ایک اصطلاح ایم آئی این مین بھی کبھی تحریر کی جاتی ہے, اس کا مطلب یہ کہ پورے کھیوٹ نمبر کا حصہ جس میں مزید حصوں میں تقسیم ہوتا ہے۔ تیسرا جو کالم ہے اس میں جو لینڈ کا مالک ہے اس کی تفصیل ہوتی ہے, کالم نمبر
तीन में दर्ज करदा मालकान एक खेवट की तफसील है जो कालम नंबर एक में बयान की गई है। जमाबंदी का दूसरा कलम खतूनी नंबर है, पहला खेवट है, दूसरा खतूनी है, तीसरे में मालक जो लैंड के ऑनर्स हैं के एक खेवट में कितने मालक है उनकी तफसील है। तो बात उम्मीद है कि क्लियर हो गई होगी यहां तक। उसके बाद ये है कि जो काश्तकार या कब्जे की वजाहत का जिक्र कलम नंबर चार में होता है, होया कि कलम नंबर चार में बयान करदा जो किसान या काश्तकार काबज है वो खतूनी नंबर के हैं। जो कलम नंबर दो में बयान की गई है इसमें मालक खुद काश्तकार भी हो सकता है। कलम नंबर तीन में जमीन के मालकान की तफसील दर्ज होती है, इसमें मालक का नाम महावालद तहरीर होता है। बाज़ औक़ात नाम मालक के साथ वालदा, शोहर, बेवा, पिसर, भाई या बहन वगैरह भी इजाफी तौर पर तहरीर हो सकता है। ऐसा इस वजह से होता है कि मालक को वो रकबा किसी रिश्तेदार की विरासत में मिला होता है, तो इसके लिए जिस मरहूम का तरका इसे बतौर विरासत मिला है इसके साथ इसका रिश्ता तहरीर किया जाता है। ये इसकी शनाख्त को यकीनी बनाने के लिए लिखा जाता है, क्योंकि इसी नाम का कोई दूसरा शख्स भी इसी गाँव में मौजूद हो सकता है। अगर ज़मीन पंचायत, ट्रस्ट, वक्फ बोर्ड, शमूलियत, चाक, गाँव, कुल्ली वालों के आम हकूक के नाम पर है तो उसका नाम इसी कॉलम में जिक्र किया जाता है। बाज़ मामलात में जब माजी में फरोख की गई, मुंतकली, तोहफे की गई थी तो इस कॉलम में यह भी जिक्र किया जाता है। अगर मौजूदा जमाबंदी की मुद्दत में मुंतकली की जाती है तो उसका दराज कॉलम नंबर 10 ये रिमार्क्स का कॉलम होता में होता है, तो फिर कॉलम नंबर 10 में तफसील हतमी और कॉलम नंबर 3 के दाखिले में कोई वजन नहीं होता। कॉलम नंबर 4 में काबज या काश्तकारों की तफसील बयान की जाती है। अगर पिछले कलम में जिक्र करदा मालकान जमीन की काबज हैं और काश्तकार भी हैं तो खुद काश या मकबूजा मालकान, अगर ये मामला नहीं है तो फिर इस्तलाह गैर मारूसी, जिसका मतलब है कि आर्जी गैर मजाज मलकियत या फिर कच्ची मजराही के तौर पर जिक्र किया जाता है। अगर ये गैर दखीलकार है तो ये मुस्तकिल गैर मजाज मलकियत है। कलम नंबर 5 में खसरा नंबर तेरी तरह खसरा जहाँ तकसीम शुदा भी हो सकते हैं और एक ही खसरा तकसीम या बटा नंबर के बगैर मेन के साथ भी दर्ज हो सकता है। इस सूरत में बड़ी एहतियात की जरूरत है, क्योंकि एक खसरा का कुल रकबा वही है जो फील्ड बुक में दर्ज है। अगर मेन करते हुए या तकसीम करते हुए रकबे में कमी बेशी हो गई, यानी मुख्तलिफ तकसीम शुदा खसरों का रकबा कम हो गया या बढ़ गया, तो इस सूरत में बाया या मुश्तरी का नुकसान होगा। खाना नंबर 6 में रकबा व किस्म जमीन तहरीर होती है, मतलब खसरा नंबर के सामने इसका रकबा तहरीर होगा और साथ ज़मीन की नवीयत जैसे मेरा, बरानी, गैर मुमकिन आबादी, मकान, ढोक, चाह, आबनोशी, ट्यूबवेल, कट्ठा वगैरह तहरीर होता है। कलम नंबर 7 में वसाइल आबाशी, माँ, नाम, चाह, राजपा वगैरह का जिक्र होता है, यानी कि इसको एरीगेट किस तरह किया जा रहा है, इसको पानी कहाँ से कैसे मिलता है। कलम नंबर 10 में कैफियत, जिसमें इंतकालात की तफसील, अमल दरामद शुदा और गैर अमल दरामद शुदा इंतकालात की तफसील, माँ, नवीयत दर्ज होती है के खरीदारान इंतकालात को भी हसरे जरूर चेक कर सकते हैं। नाज़रीन इकराम, ये जो जमाबंदी की बातें हमने की हैं कि जमाबंदी में क्या क्या चीज़ें दर्ज हैं, ये बेसिकली इसलिए है कि जिस शख्स ने भी प्रॉपर्टी का कारोबार करना है या जो लायर है या जिसका कोई प्रॉपर्टी का केस चल रहा है तो उसको अगर जमाबंदी को पढ़ना आ जाता है तो उसको बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। या जब आप ज़मीन ख़रीदते हैं या फरोख्त कर रहे हैं तो उस वक़्त भी जमा बंदी आप ज़रूर देखें। अगर आपका कोई विरासती मामला चल रहा है या विरासत में मसाइल हैं तो आप जमा बंदी ज़रूर चेक करें। अशरफ आसमी एडवोकेट को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अशरफ आसमी एडवोकेट से राबता करने के लिए 0300-426-2278 व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज कीजिए।